अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द रूमरिस्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम हाजिर हैं एक लेटेस्ट और एक खूबसूरत डिवाइस के साथ विच इज़ दी OPPO F21 Pro। इस न्यू रिलीज़ के बारे में हम ये कह सकते हैं कि ओप्पो ने अपनी परफॉर्मेंस, कैमरा और बैटरी के साथ साथ अपने डिज़ाइन पे ख़ास फोकस किया है, विच आई वुड से वेरी यूनिक और एक डिफरेंट डिज़ाइन निकला है। सो गाइज, बिफोर गेटिंग इनटू डिटेल्स, लेट्स स्टार्ट विद द अनबॉक्सिंग। गाइज़, उम्मीद है आपको हमारी अनबॉक्सिंग पसंद आई होगी। अगर हम इस फ़ोन की बात करें तो इस फ़ोन की स्पेक्स एक तरफ और इसका बेहतरीन डिज़ाइन एक तरफ। लेट्स स्टार्ट विद द डिज़ाइन ऑफ दिस फ़ोन। अगर हम इस फ़ोन की फ्रंट की बात करें तो हमारे पास इसकी जो फ्रंट है विच इज़ पंच होल एमुलेट डिस्प्ले के साथ है, फ्लैट एज डिज़ाइन जो एक सॉलिड और प्रीमियम फील देता है। राइट साइड की बात करें तो हमारे पास एक पावर बटन है। लेफ़्ट साइड की बात करें तो वॉल्यूम रॉकर और सिम ट्रे। बॉटम पे अगर आएँ तो हमारे पास एक ऑडियो जैक है, टाइप सी पोर्ट है और एक स्पीकर है। अगर हम बैक की बात करें तो इट्स कॉल्ड फाइबर ग्लास लेदर डिज़ाइन विद अ सनसेट ऑरेंज कलर। गाइस, अगर हम इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो इट कम्स विद एन 8 GB रैम विच इज़ एक्सपेंडेबल अप टू 5 GB, 128 GB रोम। प्रोसेसर इज़ स्नैपड्रैगन 680 ऑक्टा कोर एंड कलर OS वर्जन इस कलर OS 12 जो कि फ़र्स्ट टाइम पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो इस फ़ोन में आपके पास बिल्ट इन है। अगर हम इस फ़ोन के कैमरे की बात करें तो सेल्फी कैमरा इट कम्स विद 32 मेगापिक्सल, रेड में 64 मेगापिक्सल मेन और एक मैक्रो लेंस है और एक वाइड लेंस है। सो गाइज, व्हाइल वी वर रिकॉर्डिंग दिस वीडियो वी रिसीव्ड अ पैकेज फ्रॉम ओप्पो। दिस बॉक्स हैव सम रियली कूल गिवअवेज, बट टू रीच दोज वी नीड टू अनलॉक दिस। We found the code on a card signed by Myra Khan. If you notice, you will see a very small number, which is actually the code of this box. We tried reading this code by naked eye but couldn't figure it out. Let's try it with the microscopic lens that OPPO has given in this amazing phone. Wow! If you look closely, we are able to read the number through the phone's camera and it says 411. As well, have a look at some more images taken to give you a clear idea that how sharp and unbelievable results this microscope is producing. अगर हम इसकी बैग की मज़ीद बात करें तो इसमें एक डिज़ाइन का जो हिस्सा है आप कह सकते हैं इट इज़ ब्रीथिंग ऑर्बिट लाइट, जो आपकी डिफरेंट सिचुएशन पे डिफरेंट बिहेवियर देती है डिफरेंट पैटर्न्स के साथ। पावर ऑन करते हुए डिफरेंट, चार्ज करते हुए ये डिफरेंट बिहेवियर देगी। तो एक ये बड़ी मज़े की इसकी एक फ़ीचर है जो एक आप कह सकते हैं कि एक एडिशनल फ़ीचर है। और ये जो लाइट है ये आपकी माइक्रो लेंस के ऊपर है,
Talking about the battery of this phone, the phone comes with a 45,000 mAh battery and a 33 volts fast charger. To sum this up, we are wowed by the design pattern of this phone. The moment we unboxed it, we couldn't believe that such a beautiful design was developed in a competitive price. To give you our point of view, this phone has even beaten Samsung and iPhone's design language. It has set another level of design parameters. The micro lens has amazing capacity of capturing the invisible details that cannot be captured by the naked eye. Overall, we think this phone will disrupt the Pakistani mobile market, especially the Chinese phone market. उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई. See you next time. Take care. Allah Hafiz.